प्रिय स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम सानिया है और मेरा ये टाइपिंग का दूसरा टेस्ट है। दूसरा टेस्ट है। बेटा एक क्वेश्चन आपसे पूछना है, आप हमें ये बताएं कि कीबोर्ड को किसने इन्वेंट किया है? क्रिस्टोफर लैथम शोलिस। ठीक है जी, वेरी गुड, शाबाश। यस बेटा, टाइप करना शुरू कर दें। यस 46। यस बेटा 46 आपका स्कोर है। इस हिसाब से 50 से कम नंबर हैं और 40 से ऊपर हैं, तो आपको 25 में से 20 नंबर दिए जा रहे हैं। थैंक यू।